हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू रॉयल मेक। अभी इस वीडियो में हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग का बेसिक एमसीक्यू क्वेश्चन और आंसर सॉल्व करेंगे। दिस इज डेली चार्ज 6, जो हमने बेस्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और आंसर सॉर्ट किया है कि आपको हेल्प हो सके ऑन द कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन। तो चलिए शुरू करते हैं। व्हिच टाइप ऑफ बेयरिंग्स आर नोन एज एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स? स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग्स, रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग्स, बोथ ए एंड बी, नन ऑफ अबो। सो अभी हमें एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग को आइडेंटिफाई करना है। स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, एज द नेम हियर, स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट, इस बेयरिंग में जो कॉन्टैक्ट बनेगा विच इज ड्यू टू स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट। कमिंग टू रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, दीज आर नथिंग बट बॉल बेयरिंग और रोलर बेयरिंग, जो बॉल और रोलर से उसका रोलिंग इफेक्ट से कॉन्टैक्ट बनेगा। सो इधर रोलिंग कॉन्टैक्ट बेयरिंग, दोज आर बॉल और रोलर बेयरिंग, आर कॉल्ड एज एंटी फ्रिक्शन बेयरिंग्स। सो द ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन। व्हाई इज द लोड कैरिंग कैपेसिटी लो इन बॉल बेयरिंग? सो बॉल बेयरिंग में लोड कैरिंग कैपेसिटी लो क्यों रहता है? सो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज ड्यू टू लाइन कॉन्टैक्ट बिटवीन इनर रेस एंड बॉल। सो बॉल बेयरिंग में देर इज नो लाइन कॉन्टैक्ट, सो स्टेटमेंट वन इज रॉन्ग। Due to greater axial dimensions, this is also wrong. Due to less radial dimensions, this is also wrong. And the fourth statement is due to point contact between the inner race and the ball. So ball ka jo contact rahega, it is point contact in the ball bearing. So due to this point contact, the load carrying capacity is low. So that means statement 4 is correct. So that means option C, only 4 is the correct answer. Cylindrical roller bearing have greater axial load carrying capacity. So cylindrical roller bearing mein there is no greater axial load carrying capacity on the direction of axis. Coming to option B, thrust load carrying capacity. Thrust load is nothing but axial load. So cylindrical roller bearing cannot have the greater capacity on thrust load. Coming to option C, radial load carrying capacity. So radial load matlab on the direction of radius, cylindrical roller bearing ko we can put the radial loads. So that means cylindrical roller bearings have radial load carrying capacity. That is option C is correct option. In which power transmitting drive polygon effect is observed? So abhi hume polygon effect kaun sa power transmitting drive mein हम ऑब्जर्व करते हैं, वी हैव टू आंसर। द गिवन ऑप्शंस आर बेल ड्राइव, चेन ड्राइव, बोथ ए एंड बी, नन ऑफ अबो। सो लेट्स सी व्हाट इज पॉलीगॉन इफेक्ट। सो पॉलीगॉन इफेक्ट, चेन फॉर्म्स अ पॉलीगॉन इंस्टेड ऑफ अ सर्कल व्हेन रैप्ड राउंड अ स्मॉलर पॉकेट विथ लेस नंबर ऑफ टीथ। सो जब हम चेन को रैप करेंगे विथ लेस नंबर ऑफ टीथ, it forms a polygon, thus causing vibration noise and impact on the sprocket teeth. It is called as polygon effect. So jab chain ko hum less number of teeth se wrap karenge, it will form a polygon instead of a circle. So isko hum bolte hain polygon effect. And the question is, in which power transmitting drive polygon effect is observed? So polygon effect is observed on the chain drive. So option B is correct option. What is meant by gear ratio? The ratio of pinion speed and gear speed. The ratio of pinion speed upon gear speed. And option B is the ratio of number of teeth on pinion and number of teeth on gear. Number of teeth on pinion to the number of teeth on gear. And option C is both A and B, D is none of above. So gear ratio matlab the speed of the driving gear divided by speed of the driven gear. Speed of driving gear divided by speed of driven gear. So that is nothing but speed of pinion upon speed of gear. So option A, the ratio of pinion speed and gear speed.
हियर पिनियन जो होगा दिस इज द ड्राइवर गियर. सो ऑप्शन ए इज करेक्ट ऑप्शन. डिटरमाइन टॉर्क ट्रांसमिटेड ऑन द पिनियन शाफ्ट. सो नो वी हैव टू फाइंड द टॉर्क ट्रांसमिटेड ऑन द पिनियन शाफ्ट. इफ द टॉर्क ट्रांसमिटेड ऑन गियर शाफ्ट इज 20 न्यूटन मीटर. सो टॉर्क ऑन द गियर इज 20 न्यूटन मीटर्स. कंसिडर द गियर रेशियो एज 4. सो गियर रेशियो लेट मी राइट I इज इक्वल टू 4. सो नो वी हैव टू फाइंड द टॉर्क ऑन द पिनियन. सो वी हैव गियर रेशियो दैट इज टॉर्क ऑन द गियर डिवाइडेड बाय टॉर्क ऑन द पिनियन इज इक्वल टू 4. सो अभी हमें टॉर्क ऑन द गियर इज ऑलरेडी गिवन. सो वी कैन राइट 20 इज इक्वल टू 4 टाइम्स द टॉर्क ऑन द पिनियन. सो टॉर्क ऑन पिनियन इज इक्वल टू 5 न्यूटन मीटर्स. सो द ऑप्शन बी 5 न्यूटन मीटर्स इज द करेक्ट. फैक्टर ऑफ सेफ्टी इज द रेशियो ऑफ वर्किंग स्ट्रेस एंड अल्टीमेट स्ट्रेंथ, यील्ड स्ट्रेंथ एंड एंड्यूरेंस स्ट्रेंथ, अल्टीमेट स्ट्रेंथ एंड यील्ड स्ट्रेंथ, यील्ड स्ट्रेंथ एंड वर्किंग स्ट्रेस. सो फैक्टर ऑफ सेफ्टी मतलब फॉर डिजाइनिंग अ मशीन कंपोनेंट वो मशीन कंपोनेंट कितना सेफ रह सकता है दैट फैक्टर इज फैक्टर ऑफ सेफ्टी. सो फैक्टर ऑफ सेफ्टी को हम अल्टीमेट स्ट्रेंथ कंसिडरेशन में रख के वी डोंट डिज़ाइन. फैक्टर ऑफ सेफ्टी जो डिज़ाइन होगा इट इज कंसिडरिंग यील्ड पॉइंट एंड एलास्टिक रीजन. सो दैट इज ऑप्शन डी हियर यील्ड स्ट्रेंथ एंड वर्किंग स्ट्रेस. कास्टिंग रेप्लिका यूज टू मेक द कैविटी इज कॉल्ड एज. सो अभी इधर कास्टिंग का एक डुप्लीकेट पार्ट है इसको हम मोल्ड कैविटी बनाने में यूज कर रहे हैं. इसको हम क्या कहते हैं मोल्ड पैटर्न कोप नन ऑफ अब. सो जब पैटर्न इधर रहेगा इनिशियल में जब पैटर्न रिमूव करेंगे तो देर इज अ कैविटी एंड आफ्टर द पोरिंग कास्टिंग विल बी प्रोड्यूस्ड. और कास्टिंग और पैटर्न दोनों सिमिलर रहेंगे दैट मीन्स कास्टिंग इज रेप्लिका ऑफ पैटर्न. सो द ऑप्शन बी पैटर्न इज द करेक्ट ऑप्शन. विच प्रोसेस स्क्वीजेस मेटल इनटू पीक्स एंड थ्रूज विथ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. सो इसमें कौन सा प्रोसेस है जो स्क्वीज द मेटल मेटल को स्क्वीज करेगा इनटू पीक्स एंड थ्रूज विथ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. प्लास्टिक डिफॉर्मेशन से उसका शेप पीक और थ्रू बनेगा. सो द गिवन ऑप्शंस आर ग्रूविंग. ग्रूविंग में क्या करते हैं वी पुट द ग्रूव्स इधर जो पीक एंड थ्रूस नहीं रहेगा एंड देर इज नो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. कमिंग टू नकलिंग. नकलिंग में देर आर पीक्स एंड थ्रूस दैट यू कैन सी हियर एंड दिस इज हैपनिंग बाय द प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. सो द नकलिंग इज करेक्ट ऑप्शन. कमिंग टू रिमिंग. रिमिंग में क्या करते हैं वी जस्ट एक्सपांड द ऑलरेडी ड्रिल्ड होल. सो रिमिंग इज ऑल्सो रॉन्ग ऑप्शन. सो ऑप्शन बी नकलिंग इज द प्रोसेस वेयर वी मेक द पीक्स एंड थ्रूज विथ प्लास्टिक डिफॉर्मेशन. द प्रोसेस ऑफ चैम्परिंग द एंट्रेंस ऑफ अ ड्रिल्ड होल इज नोन एज. सो ड्रिल्ड होल को एंट्रेंस ऑफ द ड्रिल्ड होल को चैम्परिंग करने का प्रोसेस को हम क्या कहते हैं काउंटर बोरिंग काउंटर सिंकिंग काउंटर पिलेट एंड ट्रेपनिंग. सो हियर काउंटर बोरिंग मतलब जो ऑलरेडी ड्रिल्ड होल है उसको हम बड़ा कर रहे हैं इसको कहते हैं काउंटर बोरिंग. सो काउंटर बोरिंग इज नॉट द करेक्ट ऑप्शन. कमिंग टू काउंटर सिंकिंग. काउंटर सिंकिंग में हम वी आर मेकिंग द चैम्परिंग हियर. सो काउंटर सिंकिंग इज द करेक्ट ऑप्शन. कमिंग टू ऑप्शन सी काउंटर पिलेट देर इज नो सच थिंग एंड ट्रैपनिंग दिस इज ऑल्सो नॉट करेक्ट आंसर. सो ऑप्शन बी काउंटर सिंकिंग इज द करेक्ट ऑप्शन. विच ऑफ द फॉलोइंग रिलेशंस डिपिक्ट रिलेशन बिटवीन सेल्सियस एंड फारेनहाइट स्केल. सो सेल्सियस और फारेनहाइट स्केल का रिलेशन
कौन सा इक्वेशन से प्रूव होता है, वी हैव टू आंसर हियर. सो सेल्सियस और फारेनहाइट स्केल को हम वी राइट इट लाइक डिग्री सेल्सियस अपॉन फाइव, दैट इज इक्वल टू फारेनहाइट, डिग्री फारेनहाइट माइनस 32 डिवाइडेड बाय 9. सो दिस इज ऑप्शन ए हियर इज द करेक्ट ऑप्शन. विच ऑफ द फॉलोइंग रिलेशंस इज ट्रू फॉर कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस. सो अभी हमें वी हैड गिवन फोर रिलेशंस फॉर कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ हीट पंप एंड रेफ्रिजरेटर. इन चारों में से कौन सा रिलेशन ट्रू है, वी हैव टू आंसर. सो कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ हीट पंप माइनस कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ऑफ रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू 1. दिस इज द ट्रू रिलेशन. सो दैट इज ऑप्शन ए इज करेक्ट ऑप्शन. Thermal efficiency of spark ignition engine is low due to. So thermal efficiency of the spark ignition engine low क्यों होता है? Because of low compression ratio, high compression ratio, medium compression ratio, none of above. So spark ignition engine का the compression ratio is nothing but total volume, जो इसका total volume रहेगा, टोटल वॉल्यूम डिवाइडेड बाय क्लियरेंस वॉल्यूम. क्लियरेंस वॉल्यूम मतलब अप टू द टॉप डेड सेंटर. सो कमिंग टू स्पार्क इग्निशन इंजन, स्पार्क इग्निशन इंजन का कॉम्प्रेशन रेशियो इज वेरी लो. सो द ऑप्शन ए, ड्यू टू द लो कॉम्प्रेशन रेशियो द थर्मल एफिशिएंसी ऑफ स्पार्क इग्निशन इंजन इज लो. सो ए इज करेक्ट ऑप्शन. पंप ट्रांसफर इनपुट मैकेनिकल एनर्जी ऑफ एन इंजन इनटू, सो पंप से जो मैकेनिकल एनर्जी सप्लाइड बाय द इंजन रहेगा वो एनर्जी कैसे कन्वर्ट होता है. प्रेशर एनर्जी ऑफ अ फ्लूइड, काइनेटिक एनर्जी ऑफ अ फ्लूइड, बोथ ए एंड बी, नन ऑफ अबो. सो पंप का यूज करने से बोथ प्रेशर एंड काइनेटिक एनर्जी विल इंक्रीज. सो दैट मीन्स बोथ ए एंड बी इज द करेक्ट ऑप्शन.